हरे भरे घने जंगल के बीच में एक बहुत ऊंचा आम का पेड़ था। उसी पेड़ की सबसे ऊपरी डाली पर रहता था गंगू नाम का एक शरारती, चतुर और बहुत ही हंसमुख बंदर। गंगू जंगल का सबसे बड़ा नटखट था। वो सुबह से शाम तक कोई ना कोई मस्ती करता रहता था। कभी आम तोड़कर बाकी जानवरों को खिलाता, कभी गिलहरियों के साथ झूला झूलता, कभी नदी किनारे गाने गाता। गंगू को सबसे ज्यादा मजा आता था जब पूरा जंगल उसके मजाक पर ठहाके लगाता था। गंगू के 3 सबसे अच्छे दोस्त थे। मोती हाथी, बहुत भोला लेकिन दिल से बहुत अच्छा। चुन्नी तोता, ज्यादा बोलने वाला और हर बात में टांग अड़ाने का शौकीन। नागू सांप, थोड़ा अकड़ू लेकिन डरपोक। एक दिन गंगू पेड़ की डाली पर उल्टा लटका हुआ आम खा रहा था। तभी उसे एक जबरदस्त आइडिया आया। उसने सोचा, क्यों ना कुछ ऐसा किया जाए जिससे पूरा जंगल हंसी से लोटपोट हो जाए और मैं बन जाऊं जंगल का हीरो। सबसे पहले वो मोती हाथी के पास गया। गंगू बोला, मोती भाई सुनो, राजा शेर ने कहा है जो हाथी जंगल का सबसे मजेदार राजा बनेगा उसे पूरा तरबूज मिलेगा। मोती की आंखें चमक उठी। उसे तरबूज बहुत पसंद था। वो बोला, मुझे ही बनना है। गंगू तुरंत झील के पास जाकर नीले रंग के फूल तोड़ लाया, उन्हें पीसकर रंग बनाया और मोती पर लगा दिया। फिर केले और पत्तों से उसके लिए एक ताज भी बना दिया। अब मोती सिर पर मुकुट पहने नीले रंग में चमकता हुआ बहुत मजेदार लग रहा था। खुद को देख वो इतना हंसा कि पानी में छींटे उड़ा दी। अब गंगू चुन्नी तोते के पास पहुंचा जो ऊंचाई पर पत्ते चुग रहा था। उसने चुन्नी से कहा, राजा शेर ने कहा है जो तोता सांप बनकर रेंग पाएगा उसे 2 केले और एक मीठा आम मिलेगा। चुन्नी को मीठा बहुत पसंद था। उसने बिना सोचे हाँ कर दी। फिर जमीन पर आकर उसने नागू की नकल शुरू की। पंख फैलाकर रेंगने की कोशिश। उसका पंख मिट्टी में लिपट गया। उसकी चाल बिगड़ गई और वो खुद ही ठहाका लगाकर हंस पड़ा। सारे छोटे जानवर तालियां बजाने लगे। अब गंगू नागू सांप के पास गया। नागू झाड़ी के पास धूप सेंक रहा था। गंगू बोला, नागू भाई, अगर तुम बंदर की तरह पेड़ पर झूल गए तो तुम्हें राजा शेर से रसगुल्ला और नारियल पानी मिलेगा। नागू को मिठाई बहुत पसंद थी। वो फौरन हाँ कर बैठा। पेड़ पर चढ़ा तो सही, लेकिन जैसे ही झूला झूलने गया, धड़ाम सीधा जमीन पर। और सबसे मजेदार बात, गिरते ही उसने डर से अपनी पूंछ से पत्ते पकड़ लिए और लिपटकर वही झूलने लगा। पूरा जंगल हंसते हंसते पागल हो गया। गंगू ने अब पूरा जंगल इकट्ठा कर लिया। हिरन, खरगोश, साही, गिलहरी, मोर, भालू और यहाँ तक कि उल्लू भी। उसने सबको बोला, आज शाम को होगा जंगल का सबसे बड़ा शो। मस्ती, मजाक और हंसी का तूफान। शाम को सभी जानवर खुले मैदान में इकट्ठा हो गए। बीच में लकड़ी और पत्तों से स्टेज बनाया गया था। चारों तरफ चमकते दिए जल रहे थे। हवा में आम और केले की मिठास थी। शो शुरू हुआ। चुन्नी तोता नागू सांप की नकल करते हुए मंच पर रेंग रहा था। मोती नीले रंग में डांस कर रहा था और नागू पेड़ से लटकने की बार बार कोशिश में नीचे धड़ाम से गिर रहा था। भीड़ ठहाके लगा रही थी। गिलहरियां सीटियां बजा रही थी। मोर ने पंख फैलाकर तालियां बजाई और उल्लू वाह वाह कर रहा था। अचानक वहां राजा शेर भी आ पहुंचा। पूरा जंगल शांत हो गया, लेकिन शेर हंसते हंसते जमीन पर लौट गया। उसने कहा, गंगू, तू तो जंगल का असली हीरो निकला। तूने सबको हंसी दी है। अब से हर रविवार को तेरा शो होगा और सबको आना पड़ेगा। उस दिन के बाद से हर रविवार शाम को पूरा जंगल रोशनी, हंसी और मस्ती से गूंज उठता था। बच्चे जानवर आगे की सीटों पर बैठते, बड़े पीछे से ताली बजाते और गंगू बंदर बाइक लेकर शो चलाता। मोती डांस करता, चुन्नी गाना गाता और नागू अपनी अजीब हरकतों से सबको हंसाता। जंगल अब और भी खुशहाल हो गया था। वहाँ न झगड़े थे न बोरियत, बस हंसी, मस्ती और दोस्ती थी। पी, बच्चा और लड़का।